मेहसाणा हिंदू हित रक्षक समिति द्वारा रेली नयोजन करवा दलित युवा हिंदू संगठन सुधी पह देखो हमारी यही डिमांड है अब याचना नहीं रण होगा संघर्ष महाभिषण होगा हमने आज कलेक्टर श्री को यहाँ निवेदन किया है यहां पर हमला हुआ है हम किसी को छेड़ते नहीं जो हमें छेड़ता है उसे हम छोड़ते नहीं मैं इसलिए आपके माध्यम से कहना चाहता हूं यहां धार्मिक खड़े हैं इतना करने के बाद इस्लामिक जिहादी उनको भी धमका रहे हैं कह रहे हैं कि धार्मिक भाई अस्पताल में से घर आएगा उसको हम छोड़ेंगे नहीं मैं उन सबको चेतावनी देना चाहता हूं अगर धार्मीन भाई हमारा धर्म योद्धा है उनका बाल भी बांका हुआ तो मुसलमानों परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना हम नहीं चाहते हैं दंगा फसाद। अगर तुम चाहते हो तो तुम्हारी औकात भी हम दिखा सकते हैं यह हिंदू समाज है मेहसाणा और शहर और जिले का हिंदू समाज जग चुका है ये अकेले धार्मिक भाई पर हमला नहीं है हिंदू युवा पर हमला है हिंदू समाज के स्वाभिमान पर हमला है इसलिए अब हिंदू चुप नहीं बैठेगा अभी अभी राधनपुर में एक रमेश ठाकुर पर हमला हुआ आज अहमदाबाद में एक सिंधी विद्यार्थी पर हमला हो उसको मार दिया गया ऐसे ही थोड़े दिन पहले दिल्ली दरवाजा में एक होमगार्ड के जवान सोलंकी पर हमला करके उसको मार दिया गया हिंदू समाज अब हद हो गई अब यही अगर सिलसिला चालू रहा तो हम स्वयं हिंदू समाज का नेतृत्व करके इन लोगों की औकात दिखाने के लिए रोड पर उतरेंगे और आंदोलन के रस्ते पर जाएंगे कलेक्टर पर आवेदन पत्र दिया है क्या क्या क्या, क्या उन्होंने कलेक्टर श्री ने कहा तंत्र आपके साथ है अच्छा अच्छी भाषा में हमारे सबके साथ बात की उनके माता पिता ने भी उसका दर्द कलेक्टर श्री को रजू किया कलेक्टर श्री ने हम सभी को आगाह किया है कि जिन लोगों ने यह कृत्य किया है મારા બાલો ભરી પચાસ માણસો બધા મારવા ફરી વર્યા અને એને ધમકી વારંવાર આપવામાં આવે બજરંગ ધર્મ કેમ રહેશે આવે છે બરાબર આડી ગાડી મૂકી દે આડી રિક્ષા મૂકી દે મારા બાબાને એકદમ જવા તું તો સામાન્ય એક રિક્ષા મોટર સાયકલ ખરાબ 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 ગારો ગારો બોલવા તેમ અને અયુબ જવાને પણ એમને બી ખરાબ ખરાબ ગારો બોલી અને એના જોડે બેઠે તો મૌસી છોકરો કરીને એનો મારવા મોકલ્યો અને મારા છોકરાને બહુ માર માર્યો છે બરાબર તો મારા છોકરાને હજુ બી ધમકી આલવામાં આવે છે કે બહાર નીકળશે તો અમે સોડીશું નહીં એ અમે એ નહીં મારો તો બીજા જોડે પણ કોઈક કરાવશે એટલે મારા છોકરાને અમને બીક લાગશે એટલે અમારા

એ આપની મોટી જવાબદારી છે અમારા ઇન્સ્ટ્રક્ટર દ્વારા સચોટ અને સરળ માર્ગદર્શન આપને રોજની તાલીમની માહિતી મેળવીને શું શું અધુરાશ છે એના ઉપર પૂરું ફોકસ કરાય છે